आपकी नाक में खुजली चल रही है, आपको छींकें आ रही है, आपको लग रहा है जुकाम होने वाला है, तो तुरंत आप उसी समय दोनों कानों में रुई ठूंस दीजिए। 5 मिनट के अंदर अंदर आपका जुकाम ठीक हो जाएगा। मान लो ये व्यवस्था नहीं है तो आप दोनों कानों में अंगुली डाल दीजिए, 5 मिनट लगा के रखिए, आपका जुकाम गायब। बाई चांस ये भी नहीं हो और अगर मान लो आपको जुकाम लग ही गया है तो उसके बाद में आप दोनों कानों में रुई डाल दीजिए, लेकिन जितनी देर रुई डाल के रखोगे उतना लेट ठीक होगा, लेकिन साथ साथ नया जुकाम नहीं बढ़ेगा। इसलिए जुकाम खत्म होते ही 1 से 1.5 घंटे बाद में रुई को वापस निकाल दें। ये हो गया आपका जुकाम क्योर, ये हो गया आपके जुकाम का समाधान। ऐसी बेहतरीन जानकारी के लिए मेरे प्रभु वासुदेव जी आयुर्वेदिक चैनल को आप सब्सक्राइब करते रहें और ऐसी जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे।